નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે વાત કરીશું ધોરણ સાત અને વિષય હિન્દીના કાવ્ય નંબર પાંચ હિન્દ દેશ કે નિવાસીનો સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાયન પોથીનું સોલ્યુશન મેળવીશું એ પહેલાં જો ચેનલની અંદર પ્રથમ વખત આવ્યા છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલને ખાસ સબસ્ક્રાઈબ કરી લેવી પ્રશ્ન નંબર એક સહી વિકલ્પ ચૂનકર નિશાના કીચી કોયલ કી કૂક પ્યારી હૈ પપીહા કિસકા નામ હે पक्षी का गलत जोड़ पहचानिए राज तो पपी है की पुकार को क्या कहते हैं तो टेर पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है पंक्ति में रेखांकित शब्द का अर्थ ढूंढिए तो मंजिल तो दे हिंद देश के निवासी काव्य से संबंधित कौन सा वाक्य नहीं है उसे ढूंढिए तो प्राकृतिक विविधताएं होने पर भी उससे अभिन्नता है प्रश्न नंबर दो इन देश के निवासी काव्य में किस देश की बात है इन देश के निवासी काव्य में भारत देश की बात है किसकी कूक न्यारी होती है कोयल की कूक न्यारी होती है बुलबुल क्या कर रही है बुलबुल तो बुल तराना गा रही है किसकी टेर प्यारी होती है है की टेर प्यारी होती है पंथ निराले होने के बावजूद क्या एक है तो पंथ निराले होने के बावजूद मंजिल एक है हिंद देश के निवासी कार्यो में किन किन पक्षियों की बात हुई है तो हिंद देश के निवासी कार्यो में कोयल पपीहा बुलबुल -बुल, पक्षियों की बात हुई है हमारे देश में किन किन धर्मों के लोग रहते हैं तो हमारे देश में हिंदू मुस्लिम ईसाई बौद्ध जैन और पारसी धर्म के लोग हिल मिलकर रहते हैं माला में कौन कौन से फूल एक रूप हुए हैं माला में बेला गुलाब चूही चंपा चमेली जैसे फूल एक रूप हुए हैं कौन कौन सी नदियां सागर में मिलती हैं? सागर में गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र कृष्णा कावेरी नदियां मिलती हैं। सभी धर्म का सार क्या है सभी धर्म का सार एक ही है मनुष्य के बुराइयों से दूर रखना और उसे उन्नत बनाना प्रश्न नंबर तीन प्रश्नों के उत्तर लिखिए किन-किन उदाहरणों के जरिए कवि ये कहना चाहते हैं कि आम सब एक हैं हमारे देश में रंग रूप वेश और भाषाएं अनेक हैं तरह तरह के फूलों के गुथन पर एक माला बन जाती है उदाहरण कोयल पपीहा और बुलबुल -बुल के गाने का राग एक ही होता है गंगा यमुना ब्रह्मपुत्र और कावेरी आदि नदियाँ अलग अलग होने पर भी समुद्र में मिलकर एक ही हो जाती हैं। इसी प्रकार हमारे देश की विविधता में भी तभी एकता है राष्ट्र प्रेम ने अलग अलग भाषा और प्रांत के लोगों को एकता में बांध दिया है हमारी राष्ट्रीयता की भावना में एकता है दूसरा नदियों से हमें क्या संदेश मिलता है हमारे देश में अनेक नदियां हैं उद्गम स्थान अलग अलग हैं, वे अलग अलग मार्गों से बहती हैं, लेकिन अंत में वे सागर में मिलकर एक हो जाती है इन नदियों से हमें ये संदेश मिलता है कि जैसे नदियाँ अलग अलग होकर भी एक हो जाती है इसी तरह हमें भारतवासी अलग अलग होने पर भी एक होकर रहे प्रश्न नंबर चार काव्य पंक्तियाँ पूर्ण कीजिए गंगा यमुना ब्रह्मपुत्रा कृष्णा कावेरी जाके मिल गई सागर में हुई सब एक है धर्म है अनेक जिनका सार वही है पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है इंद देश के निवासी सभी जन एक है रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है बेला गुलाब जूही चंपा चमेली प्यारे प्यारे फूल गुंथे माला में एक है नीचे दिए गए भावार्थ को दर्शाने वाली पंक्तियों काव्य में से ढूंढ कर लिखिए हमारे देश में रहने वाले लोगों का रंग रूप पहनवा और भाषा भिन्न है फिर भी देश में रहने वाले सभी लोग एक है इन देश के निवासी सभी जन एक है रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है हमारे देश में कई धर्म है लेकिन सबका सार एक ही है जैसे रास्ते भिन्न भिन्न है पर सबका ध्येय एक ही है धर्म है अनेक झ का सार वही है पंध है निराले, सबकी मंजिल तो एक है। काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखिए। कोयल की कुक नियारी पपी, पपी है की टेर प्यारी का रही तराना बुलबुल -बुल, राग मगर एक है कोयल की बोली निराली होती है अपनी मिठास होती है बुलबुल -बुल का गीत भी अलग तरह का होता है इन सब पक्षियों के गाने भले ही अलग अलग हो पर उनका राग एक ही है इसी तरह अलग-अलग बोली और भाषा बोलने वाले भारतवासियों की आवाज भी एक होती है बेला गुलाब जूही चंपा चमेली प्यारे-प्यारे फूल गुंथे माला में एक है बेला मोगरा गुलाब जूही चमेली आदि फूल अलग-अलग होते हैं परंतु ये प्यारे-प्यारे फूल माला में गुंथने पर एक बन जाते हैं इसी तरह अलग-अलग होकर भी सारे भारतवासी एक है कविता के आधार पर भारत देश में के बारे में आठ से दस वाक्य लिखी भारत एक लोकतांत्रिक और गणतांत्रिक देश है जहाँ देश की जनता को देश की बेहतरी के लिए फैसले लेने का अधिकार है भारत इस कथन के लिए एक प्रसिद्ध देश है विविधता में एकता क्योंकि विभिन्न जाति धर्म संस्कृति और परंपरा के लोग एकता के साथ रहते हैं ज्यादातर भारतीय स्मारक और धरोहर विश्व धरोहर स्थल से जुड़े हुए हैं शब्दों को सही क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए हमारे देश की विविधता में एकता है दुनिया के देशों में भारत अनूठा देश है नदियां सागर में मिलकर एक होती हैं। दुनिया में हमारा देश निराला है तो इधर दू कर देना है दुनिया शब्दों के अर्थ लिखिए कुक कोयल की आवाज मंजिल तो ध्यय पंथ तो संप्रदाय तराना तो गीत तेर तो पपीह की आवाज अनूठा तो अनोखा समानार्थी शब्द की जोड़ मिलाकर कोष्टक में क्रम लिखिए हिंद तो भारत तो लिखेंगे चार पंथ तो राह रास्ता तो सिक्स छ लिखेंगे बहुत तो अनेक एक आएगा गीत तो तराना दो आएगा मंजिल तो तीन ध्यय उदाहरण के अनुसार क विभाग में से समानार्थी शब्द चुनकर ख विभाग में लिखिए सोना सोना तो कंचन या तो स्वर्ण लड़ाई तो क्या आएगा युद्ध और समर आंख तो क्या आएगा नेत्र कंचन ब्राह्मण तो आएगा आएगा ब्रिज और वीद कहानी तो क्या आएगा कथा और गाथा द्रिज और विप्र वो भी हो गया जंडा तो पता का और ध्वज चक्षु और खून तो आएगा रक्त और लहू, रक्त और लहू, कंचन और सुवर्ण सोना का आएगा प्रश्न नंबर दस और नीचे दिए गए शब्दों को लिंग परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए देव तो देवी भगवान शंकर देवों के देव कहलाते हैं पार्वती अम्बा महाकाली आदि देवी के स्वरूप हैं बालक तो बालिका वो बालक बड़ा शैतान है वो बालिका काफी सुंदर है अध्यापक तो अध्यापिका हमारे अध्यापक बहुत गुस्से वाले हैं हिंदी की अध्यापिका काफी अच्छी है छात्र तो छात्रा वह छात्रा काफी होशियार है वह छात्रा गणित में कमजोर है ग्वाला तो ग्वालियन ग्वाला वो पर खड़ा था ग्वालिन बकरियाँ चरा रही हैं। उदाहरण के अनुसार कोष्टक में से शब्द ढूंढकर लिंग परिवर्तन कीजिए हिरनी देवर छात्रा पुत्री बादशाह श्रीमती शिक्षक नाग घोड़ी तो छात्र तो छात्रा पुत्र तो पुत्री श्रीमान श्रीमती घोड़ा तो घोड़ी देवरानी तो देवर नागिन तो नाग शिक्षिका तो शिक्षिक, बेगम तो बादशाह। प्रश्न नंबर नीचे दिए गए सर्वनाम का पूरो पूरो वाचक सर्वनाम और निज वाचक सर्वनाम में वर्गीकृत कीजिए खुद तू वे आप स्वयं हम में अपने आप तो पुरुष वाचक सर्वनाम अपने आप हमें में वो वे आप निज वाचक सर्वनाम खुद तू स्वयं रेखांकित सर्वनाम की प्रकार लिखिए मैं सातवीं कक्षा में पढ़ता हूँ पुरुष वाचक गीता अपना काम स्वयं करती है निज वाचक वे लोग खुद काम करते हैं पुरुष वाचक तुम छुट्टिया में कहाँ घूमने गए थे पुरुष वाचक इतना कीजिए કવિ ઇકબાલ લિખિત સારે જહાશે અચ્છા હિંદુસ્તા હારા ગીત કો લીખીએ ઓર ગાન કીજે તો હમને આ પૂરા ગીત લિખા હુઆ હૈ આપે લીખ સકતે ઓર ગાન ભી કરે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં સંપૂર્ણ જે આપણું સોલ્યુશન છે તે સોલ્યુશન પૂર્ણ થાય છે આ પ્રકારના વિદ્યાર્થી મિત્રો સોલ્યુશન મેળવવા માટે ખાસ ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરી દેવી અહીં આપેલી એન્ડ સ્ક્રીન ઉપર ક્લિક કરીને વિદ્યાર્થી મિત્રો આગળના સોલ્યુશન પણ તમે મેળવી શકો છો જો વિડીયો ગમતો હોય તો લાઇકનું બટન દબાવવાનું ભૂલશો નહીં